Subscribe to Adiyug Technical channel for getting latest technological updates with Baba Adiyug Prasad. Hello, what's up guys? Welcome back to another video. My name is Anush and I welcome each and every one of you to Adiyug Technical. The reason why I am doing this video is because थोड़ा सा लॉकडाउन का टाइम है, ऐसे में काफ़ी लोग जॉबलेस हो रहे हैं और इसी वजह से काफ़ी लोगों का जो एक गेमिंग पीसी को लेके उनका एक जो बजट था ना वो काफ़ी हिल चुका है। तो अब जो लोग 1 लाख का बजट पीसी बिल्ड कर रहे थे वो अब 60,000 पे आ जाएंगे। तो ये आप समझ गए होंगे कि ये 65,000 रुपीज़ का बजट है मेरा और इसमें मैं मॉनिटर भी इंक्लूड करने की कोशिश करूंगा। अगर इसमें मॉनिटर इंक्लूड हो जाता है तो बहुत ही वैल्यू फॉर मनी बिल्ड होगा ये आपके लिए, जिसमें आप बहुत ही अच्छे 100+ FPS पे गेमिंग कर सकेंगे एंड दैट टू विथ हाई टू एक्सट्रीम सेटिंग्स इन सर्टेन गेम्स। तो विदाउट वेस्टिंग एनी फर्दर टाइम, एज आई ऑलवेज से, लेट्स मूव ऑन टू द वीडियो। प्रोसेसर जिसके साथ मैं जाना चाहूँगा इस पीसी बिल्ड में वो होने वाला है Ryzen 5 3600। 4.2 GHz की इसकी सिंगल कोर बूस्ट क्लॉक स्पीड है, जो कि अगर आप एक स्टॉक कूलर के साथ यूज़ करोगे तो 3.9 से 4 GHz तक की आपको मिलने वाली है। तो गेम्स में मेरे हिसाब से आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस ही दे देगा। 6 कोर 12 थ्रेड है, तो प्रोडक्टिविटी काम भी अगर आप करना चाहो जैसे कि स्ट्रीमिंग और गेमिंग, तो वो भी आप इस पर बहुत अच्छे तरीके से कर पाओगे। अगला जो चीज़ है वो है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है किसी भी गेमिंग पीसी में, मोर देन प्रोसेसर इंपॉर्टेंस होती है इसकी, वो है इसका ग्राफिक कार्ड। आई विल बी गोइंग विद अ GTX 1660 सुपर आ चुका है मैं जानता हूँ, बट जो वैल्यू फॉर मनी बिल्ड है ना वो इसको थोड़ा सा कम कर देगा, क्योंकि वो 19,000 का है और ये आपको 17,000 के आसपास का मिल जाएगा बहुत आराम से। ऑफलाइन मार्केट में थोड़ा बार्गेन करोगे तो और भी कम हो जाता है। ठीक, तो 1660 इज द कार्ड। 6 GB का VRM सेक्शन है, 4 मॉनिटर आप इसमें लगा सकते हो एंड आई एम यूजिंग दिस ग्राफिक कार्ड इन माय पीसी बिल्ड एज वेल। तो मैं 2 मॉनिटर के साथ इसको यूज़ कर रहा हूँ, एक DP पोर्ट पे, एक HDMI पोर्ट पे। तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस है, कोई लैग वगैरह नहीं आता है मेरे को। 60 FPS डुअल मॉनिटर पे अगर मैं गेम करता हूँ तो उसमें मुझे भी मिल जाते हैं, तो एक वो सेक्शन में भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। सेकेंड थिंग इज कि जो मेरा गेमिंग पीसी का है वो है मदरबोर्ड में कौन सा यूज़ कर रहा हूँ। तो इसमें मैं यूज़ करूँगा गीगाबाइट की तरफ से B450M गेमिंग मदरबोर्ड। इसमें आपको गेमिंग के VRM सेक्शन और हीट सिंक्स मिल जाती हैं, M.2 का सपोर्ट और 2 RAM मेमोरी स्लॉट्स और एक ग्राफिक कार्ड का स्लॉट मिलता है। तो मेरे हिसाब से काफ़ी सही बोर्ड है और देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है, रेड कलर के इस थीम में आता है। तो इट इज़ अ गुड लुकिंग मदरबोर्ड एज वेल एज हैविंग गुड फीचर्स विद इट। अब 2 चैनल मेमोरी है इसमें, तो मेरे पास ऑप्शन यही बचता है कि अगर एक कस्टम पीसी बिल्ड है तो उसमें आपको रूम तो अपग्रेड देना चाहिए हमेशा। तो यहाँ पे अगर मैं 2 RAM मेमोरी चैनल वाला मदरबोर्ड यूज़ कर रहा हूँ तो आई शुड बी गोइंग विद 16 GB सिंगल रैम स्टिक, जिससे इन फ्यूचर मैं चाहूँ तो 32 GB डुअल चैनल पे अगर चलाऊंगा तो वो ज़्यादा अच्छा होगा, बजाय 8 GB की 2 RAM मेमोरी लगा के 16 GB करना इज़ नॉट दैट वर्थ इट। तो 16 GB की G-Skill Ripjaws 3200 MHz पे आई वुड लाइक टू गो विद इट एंड दैट इज डन। हर चीज़ हो गई, माय गेमिंग पीसी के जो मेन पार्ट्स होते हैं वो मैंने चूज कर लिए। अब बचता है हमारा यहाँ पे कैबिनेट, SMPS, हार्ड ड्राइव वगैरह। तो कैबिनेट के साथ मैं कोई स्पेसिफिक आपको सजेस्ट नहीं करने वाला, क्योंकि ये सब्जेक्ट टू पसंद होती है कि आपको किस तरीके का अपना कैबिनेट पसंद आता है। जो कैबिनेट मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है एंथी स्पोर्ट्स का IS200TG। 2600 रुपये का मुझे आसपास ही मिला था, जो कि आता है एक ARGB फैन के साथ, ठीक है। और इसमें काफ़ी अच्छे फीचर्स हैं, जैसे कि आप इसमें USB 3 मिल जाएगा आपको, कार्ड रीडर वगैरह हर चीज़ इसमें मिल जाएगी। तो एक ओवरऑल वैल्यू फॉर मनी मेरे को लगा था ये, इसलिए मैंने ले ली थी। और एंथी स्पोर्ट्स का एक 511 आता है जिसमें आपको फैन वगैरह प्री बिल्ड मिल जाते हैं, तो वो भी आप ले सकते हो। बट आई विल से कि 3,000 से ज़्यादा कैबिनेट में स्पेंड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वैल्यू एडिशन हम इसमें करना चाह रहे हैं कि कम पैसे खर्च करके क्या हमको जो बेस्ट मिल पाए। तो IS200TG इज वन ऑफ द बेस्ट कैबिनेट इन द बजट अंडर 3,000, क्योंकि मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ तो मैं सजेस्ट कर सकता हूँ। अगर मैंने यूज़ नहीं किया होता तो आई वुडंट बी सजेस्टिंग यू दिस कैबिनेट एट। ठीक, अब हमारे पास जो बचता है वो हमारा बचता है हार्ड ड्राइव और SSD। हार्ड ड्राइव ऑब्वियस चॉइस है यार, 1 TB फॉर स्टोरिंग द गेम्स और 120 GB से लेके 240 GB तक के आपको जो भी 2500 के अंदर बेस्ट मिल जाए। हाई स्पीड की अगर चाहिए तो 2500-2600 रुपये की आपको 120 मिलेगी, और एंट्री लेवल SSD अगर चाहिए तो आपको 240 GB 2500-2600 की मिल जाएगी। तो वो मैं डिसीजन आप पे छोड़ता हूँ कि आप कौन सी लेना चाहोगे, बट मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि गो विद 120 GB हाई स्पीड SSD विद 1 TB ऑफ हार्ड ड्राइव। ये 4-4,500 का आपको कॉम्बो पड़ेगा
and this is just going to enhance your overall PC speed and installation of games on hard drive and even on SSDs. तो एक तरीके से आपका पूरा कैबिनेट जो है तैयार हो चुका है. Only one part is left and that part is the SMPS. तो SMPS मैं यहाँ पे Corsair की तरफ से यूज़ करूँगा 550 वाट का. एंड द रीज़न इज़ कि मैं आपको यहाँ पे रूम टू अपग्रेड छोड़ने वाला हूँ. 450 वाट पावर सप्लाई के साथ भी कंप्यूटर चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, रूम टू ब्रीथ होगा, हर चीज़ होगी. बट अगर आप बाद में जाके इसमें 240 mm का एक बढ़िया कूलर लगाते हैं, फैंस इसमें आप अपने कंप्यूटर में बढ़ाते हैं, आप अपने कंप्यूटर में ग्राफिक कार्ड अपग्रेड करते हैं, तो उसमें जो है क्या होता है कि पावर कंजम्पशन बढ़ जाएगा और आपके कंप्यूटर की जो पावर सप्लाई है उसके अंदर थोड़ी सी रूम टू ब्रीथ छोड़नी चाहिए फॉर वोल्टेज रेगुलेशन एंड स्टफ. तो 550 वाट इज इनफ फॉर दिस गेमिंग पीसी बिल्ड. मतलब मेरे हिसाब से ओवरकिल है, रूम टू ब्रीथ भी है और हर चीज़ आपको इस कंप्यूटर में मिल जाएगी. मॉनिटर की अब यहाँ पे बात आती है तो मैं आपको यहाँ पे ये सजेस्ट करूँगा कि 7-8 हज़ार ही मेरा बजट बच रहा है आफ्टर बिल्डिंग दिस पीसी. तो अगर आप जो है LG के 60 हर्ट्ज वाला मॉनिटर 22 MP VQ के साथ जाना चाहो तो उसके साथ जा सकते हो. और अगर आपके पास एक मॉनिटर पहले से अवेलेबल है तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है. तो यहाँ पे आपका बजट बच ही जाएगा, 65,000 से कम ही हो जाएगा. बट जो मॉनिटर मैं आपको सजेस्ट करूँगा, ऑलवेज गो विद द IPS पैनल, क्योंकि कलर रिप्रोडक्शन जितना अच्छा होता है उतना सही है यार. फ्रेम रेट्स थोड़े से कम हो जाए, जो मेरा मानना है, कोई दिक्कत नहीं है, बट कलर रिप्रोडक्शन जो है वो आपका अच्छा होना ही होना चाहिए आपके किसी भी मॉनिटर में. 7 से 8 हज़ार के बजट में आपको LG का MP VQ 22 वाला मिल जाएगा मॉनिटर 22 इंच का. और आपको एक मॉनिटर और है, वो Acer Predator का आपको मिल जाएगा, बट वो TN पैनल पे होता है और 75 हर्ट्ज डिस्प्ले होती है. कलर रिप्रोडक्शन LG वाले से कंपेयर करें तो थोड़ा सा बेकार है उसका, बट हायर रिफ्रेश रेट अगर आपको चाहिए तो आप Acer Predator के मॉनिटर के साथ भी जा सकते हो, आपका काम उससे भी चल जाएगा. तो यही था मेरा पूरा पीसी बिल्ड. एंड इस पीसी बिल्ड में अगर आप लोगों को गेमिंग करनी है, प्रोडक्टिविटी करनी है, स्ट्रीमिंग करनी है, सब कुछ करने के बाद भी आपको 100 से नीचे FPS नहीं मिलने वाले हैं. आई एम यूजिंग सिमिलर पीसी बिल्ड, मेरा भी कन्फिगरेशन ऑलमोस्ट सिमिलर है, तो मेरे को भी इसमें जो है कोई भी फ्रेम ड्रॉप्स वगैरह देखने को नहीं मिलते हैं. हाँ, टेम्परेचर्स जो होते हैं स्टॉक कूलर के साथ वो आपके 60-65 तक के रहेंगे अगर आप नॉर्मल यूज़ कर रहे हो इसको, क्योंकि इंडिया में थोड़ा सा भी समर चल रहे हैं तो टेम्परेचर ज़्यादा रहेंगे. तो आई विल सजेस्ट कि अगर आप बाद में या स्टार्टिंग में ही 65 से आप अगर थोड़ा सा बजट बढ़ा दो, अपना 70 तक कर दो, तो आप इसमें एक अच्छा AIO भी लगा सकते हो. तो मैंने आपको ये बता दिया कि आप इसमें रूम टू अपग्रेड आपको क्या बचता है, हर चीज़ मैंने इस पीसी बिल्ड में आपको बता दी है. तो अगर आपको इस वीडियो में कोई भी इंफॉर्मेशन जो आप सोच रहे थे इसमें मिलेगी वो मिली हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब का बटन दबा दो यार. इट रियली मोटिवेट्स मी फॉर मेकिंग दीज वीडियोस फॉर ऑल ऑफ यू लवली ऑडियंस. सो विद दैट आई वुड जस्ट लाइक टू रैप थिंग्स अप फॉर नाउ. टिल वी मीट अगेन, टाटा, बाय बाय एंड सायोनारा.